स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सब खुश होंगे, अच्छे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का नया चैप्टर, डोमेस्टिक एनिमल्स। डोमेस्टिक एनिमल्स क्या होते हैं? जो घरेलू जानवर होते हैं उनको हम इंग्लिश में डोमेस्टिक एनिमल्स कहते हैं। क्रिएटिव एप्टीट्यूड, डू एंड लर्न। सम रिडल्स अबाउट एनिमल्स आर गिवन बिलो, सॉल्व दैम एंड नेम द एनिमल्स। ये आपको कुछ पिक्चर्स दी हुई हैं और इनके बारे में कुछ सेंटेंस लिखा हुआ है। लेट्स सी व्हाट इज इट। आई लिव इन अ हाइव, आई कलेक्ट नेक्टर फ्रॉम फ्लावर्स टू मेक हनी फॉर यू। ये जो पिक्चर्स दी हुई है वो किसकी है? ये बी है। ये क्या करती है? ये छत्ते में रहती है और जो फ्लावर्स हैं उनका रस लेकर ये शहद बनाती है। बी, बी डबल ई। ओके, तो आपको जो नेक्स्ट है ये आपको खुद करने हैं। We see different animals in our surroundings. Animals are found all over the world. They have different sizes and shapes. Animals also require food, water and shelter, like human beings. Some animals are wild animals, while some are domestic animals. आपको अपनी सराउंडिंग्स में एनिमल देखने को ज़रूर मिलते होंगे और जो एनिमल्स हैं वो ऑल ओवर वर्ल्ड में कहीं ना कहीं होते हैं। अलग अलग शेप के हैं, अलग अलग साइज के हैं, अलग अलग दिखते हैं। उनको क्या क्या रिक्वायरमेंट होती है? उनको खाने की रिक्वायरमेंट है, उनको वाटर की रिक्वायरमेंट है, उनको शेल्टर की भी रिक्वायरमेंट है। जैसे कि एक ह्यूमन बीइंग को रिक्वायरमेंट होती है, खाना भी खाता है एक ह्यूमन बीइंग, वो सोता भी है, नहाता भी है, सब कुछ करता है। वैसे ही एक जो एनिमल है उसको भी टेक केयर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जो वाइल्ड होते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जो डोमेस्टिक होते हैं, जो घरेलू होते हैं, और एक कुछ होते हैं जंगली जानवर जिनको हम वाइल्ड एनिमल कहते हैं। डोमेस्टिक एनिमल्स। एनिमल्स नेम्ड बाय अस आर कॉल्ड डोमेस्टिक एनिमल्स। जिन एनिमल्स को हम नाम दे देते हैं वो डोमेस्टिक एनिमल्स होते हैं। वी कीप दैम इन अवर हाउसेस और इन फर्म्स। हम ये जो एनिमल्स हैं जिनको हम घर में रखते हैं या फिर अपने फर्म्स में रखते हैं वो हमारे डोमेस्टिक एनिमल होते हैं। पैट, जिनको हम पैट एनिमल्स कहते हैं, लाइक सेम डोमेस्टिक एनिमल। वी प्रोवाइड देम फूड। सम एनिमल्स आर यूज्ड फॉर वर्क व्हाइल सम आर कीप्ड अस पैट्स। कुछ जो ये होते हैं एनिमल्स होते हैं उनको कुछ कामों के लिए रखा जाता है, किन्हीं किन्हीं एनिमल्स को, बट और कुछ होते हैं हमारे घर में ही रहने वाले जिनको हम बहुत ही ज़्यादा प्यार करते हैं। लाइफ स्किल्स एंड वैल्यूज। डू नॉट टीज और ट्रबल एनिमल्स। आपको किसी भी एनिमल को सताना नहीं है, परेशान नहीं करना बिल्कुल भी। फर्म्स एनिमल। सम एनिमल्स वर्क फॉर ह्यूमन बींग्स। दे ऑल्सो प्रोवाइड मैनी यूजफुल थिंग्स टू अस। दे आर कॉल्ड फर्म एनिमल्स। Animals like horses, ox, donkeys, etc. are used to carry our loads. They are also used to draw carts to carry people from one place to another. Farm animals क्या होते हैं? जो लोगों का, ह्यूमन बींग्स का काम करते हैं, उनकी हेल्प करते हैं अलग अलग तरीकों से। जैसे कि हॉर्सेस, ऑक्स, डोंकी, ये सारी कुछ ऐसे एनिमल्स हैं जो या तो पर्सन को एक जगह से दूसरी जगह लेके जाएंगे या फिर जो हमारा लगेज है, जो लोड है, जो सामान है, उसको एक जगह से दूसरी जगह लेके जाएंगे। देखिए, यू कैन सी इन द पिक्चर्स एज वेल। नो योर नेचर। कैट्स इज द मोस्ट पॉपुलर पैट ऑल ओवर द वर्ल्ड। जो कैट है, जो बिल्ली है, वो बहुत ही ज्यादा पॉपुलर एनिमल है जो कि घर में रहता है, पैट है जो कि। पेट एनिमल्स। डोमेस्टिक एनिमल्स living with us at our homes are called pet animals. Some pet animals are cat, dog, rabbits and fish. Dogs keep watch on our house. Cats have a unique nose catching ability. Fish are kept in aquarium. They look beautiful. Parrots, rabbits are also named at home. जो डोमेस्टिक एनिमल्स हैं, जो घर में ही रहते हैं हमारे, उनको हम क्या कहते हैं? पेट एनिमल्स कहते हैं। जैसे कि डॉग, कैट, रैबिट एंड फिश।
जो डॉग होता है वो हमारे घर में रहता है, घर का ध्यान रखता है, सुरक्षा करता है। कैट की क्या एबिलिटी है, बहुत जल्दी उसकी नोज, जो अगर कोई चूहा होगा घर में तो उसको बहुत जल्दी पता चल जाएगा कि हाँ हमारे यहाँ पे कोई भी माउस है या फिर चूहा है। फिश एक्वेरियम में रहती है, जो पानी का एक पूरा जगह होती है उसमें रहती है, एक्वेरियम में। ओके, फिश की रहने की जगह को एक्वेरियम कहते हैं अगर वो घर में है, पैट है तो। पैरट, रैबिट, ये कुछ ऐसे ही हमारे घर में रहने वाले पैट एनिमल्स हैं। वी मस्ट टेक केयर ऑफ अवर पैट्स, वी मस्ट गिव देम प्रॉपर फूड एंड कीप देम क्लीन एंड नीट। हमें अपने जो पैट्स हैं उनकी अच्छे से देख रेख करनी है, उनको अच्छे से खाना देना है, उनकी साफ सफाई करनी है टाइम पर। एनिमल्स प्रोवाइड अस फूड, जो एनिमल्स हैं वो हमें फूड भी प्रोवाइड करते हैं। काउज, बुफेलोज एंड गॉट्स गिव अस मिल्क, जो काउ है, बफेलो है और गॉट है वो हमें क्या देती है, मिल्क देती है। वी गेट वूल फ्रॉम शीप, जो वूल है, जो ऊन होती है वो हमें कौन देता है, भेड़, शीप देती है। हैन एंड डक गिव अस एग, हैन और डक हमें क्या देते हैं, एग देते हैं। वी गेट हनी एंड वैक्स फ्रॉम हनी बीज, शहद हमें कहाँ से मिलती है, हनी बीज से मिलती है। वी गेट मीट फ्रॉम गॉट एंड हैन, हमें मीट किस एनिमल से मिल रहा है, गॉट और हैन से। इंटीग्रेटेड अप्रोच, राइट द नेम्स ऑफ द एनिमल्स इन एप्रोप्रिएट बॉक्स। आपको हमने पढ़ा फॉर्म एनिमल्स कौन से हैं, पेट एनिमल्स कौन से हैं और वाइल्ड एनिमल्स कौन से हैं। आपको उन सब के नेम यहाँ पर मेंशन करने हैं। ओके स्टूडेंट्स, एनिमल्स हेल्प अस इन मैनी वेज, जो एनिमल्स होते हैं वो हमारी अलग अलग तरीकों से रक्षा करते हैं, हेल्प करते हैं। वी गेट मैनी अदर थिंग्स फ्रॉम एनिमल्स टू, दे गिव अस मैनी थिंग्स वी यूज इन आवर डेली लाइफ। बहुत सी चीज़ें हमें एनिमल्स देते हैं जो हम डेली यूज में यूज करते हैं, जो हमें हेल्प करती हैं। हॉर्सेस, डंकी एंड म्यूल्स कैरी आवर लोड्स, हॉर्सेस, डोंकी और म्यूल्स जो हैं वो हमारा लोड कैरी करती हैं। दे कैरी आवर लोड्स इन माउंटेन्स टू, दे ऑल्सो कैरी पैसेंजर्स इन रीजन वेयर व्हीकल कैन नॉट गो। These animals are also used in carts. Such animals are also called beasts of burden. Animals जो हैं कुछ ऐसे एनिमल्स हैं जहाँ पर कोई भी व्हीकल नहीं जा सकता, वहाँ पर एनिमल्स अवेलेबल होते हैं जो पैसेंजर्स को, जो लोगों को और सामान को माउंटेन से यहाँ से वहाँ लेके जाते हैं। कुछ जो एनिमल्स हैं उनको बीस्ट ऑफ बर्डन कहा जाता है कि जो बहुत ज़्यादा बर्डन ले सकते हैं अपने ऊपर, जो सामान ज़्यादा रख सकते हैं। बुलॉक्स एंड कैमल्स आर यूज्ड टू प्लग अवर फील्ड्स, जो बुलॉक्स होती हैं और कैमल्स होते हैं वो हमारी खेती में जो बीज डालते हैं उनके लिए भी यूज होती हैं। We get wool from sheep and silk from silkworm to make our cloth. जो sheep से हमें क्या मिलता है, wool मिलता है, और silkworm से क्या मिलता है, silk मिलता है। ये देखिए silkworm, ये रेशम के कीड़े जिन्हें कहा जाता है, ये silkworm है। We use dung of cow and buffaloes as fuel. जो गाय और काऊ का, जिसको हम हिंदी में गोबर कहते हैं, डंग बोलते हैं, वो फ्यूल के लिए भी यूज होता है। जैसे कि आप नॉर्मल लैंग्वेज में हम कहते हैं उपले, वो फ्यूल के लिए भी यूज होते हैं, घर में खाना बनता है। इट इज ऑल्सो यूज टू मेक मैन्योर फॉर एग्रीकल्चर। वी ऑल्सो गेट लेदर फ्रॉम द स्किन ऑफ डेड एनिमल्स। ये जो डंग होता है काउ और बफेलोज का, ये मैन्योर, खाद के लिए भी हम यूज करते हैं एग्रीकल्चर फील्ड्स में। और जो एनिमल्स डेड हो जाते हैं, मर जाते हैं, उनकी स्किन से हमें लेदर भी मिलता है। Let's revise. Animals we tame for food and work are called domestic animals. Some animals are kept at farm, so they are called farm animals such as cow, buffalo,
horse, hen, etc. We keep some animals because we love them. These animals are called pet animals. Animals provide us food, clothes, transport, etc. I hope student you understand the chapter very well. Do this exercise on your own.